एप्पल ने लॉन्च कर दिया है अपना न्यू आईफोन 16 एंड एप्पल ने आईफोन 16 में एक नया फीचर दिया है एक्शन कैमरा बटन, जिसकी मदद से आप पूरा कैमरा इस बटन से इस्तेमाल कर सकते हो। ये लाइट प्रेस, हार्ड प्रेस और जेस्चर्स को भी सपोर्ट करता है। अब आपको डिस्प्ले पे टच करने की जरूरत नहीं है, आप अपने कैमरे को इसी बटन से इस्तेमाल कर सकते हो और ये बहुत ही फास्ट तरीका है कैमरा एक्सेस करने का। साथ ही साथ यहाँ पर अल्ट्रा वाइड के अंदर भी अब आपको ऑटो फोकस देखने को मिलेगा। इसके साथ ही आपको मिलता है एक मेन कैमरा 48 मेगापिक्सल का, जो कि टेलीफोटो कैमरे का काम भी करेगा, यानी कि एक ही कैमरा दो काम करेगा। इसके साथ ही साथ आपको मिलती है A18 बायोनिक चिप, जो कि AI रिलेटेड जितने भी टास्क होते हैं उन्हें करने के लिए काफी एफिशिएंट है, क्योंकि iOS 18 के अंदर ऑलमोस्ट सारे काम AI बेस्ड ही होने वाले हैं। अगर आप आईफोन 15 लेने का सोच रहे हो तो बिल्कुल मत लेना, आईफोन 16 ही बेस्ट चॉइस होगी आपके लिए।